السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا
صلوا عليه وسلموا تسليما صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم عباد نسیم سر کو جھکا کے چل یہ ادب کی جا ہے ذرا سنبھل جہاں عظمتیں ہیں جھکی ہوئی یہ انہی کا پاک دیار ہے جہاں شتوتیں ہیں خمیدہ سر جہاں شتوتیں ہیں خمیدہ سر جہاں رفعتیں ہیں شکستہ پا جہاں جبرائیل ہے دم بخود یہ میرے نبی کا وقار ہے اللہم صل علی محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وسل عليه حمد و ثنا اللہ جل جلالہ واسطے درود و سلام آقا دو جہاں رحمت کائنات پیغمبر رحمت رحمت کل ہادی السبل میرے اور جناب دے پیارے آقا پیر و مرشد رہبر و رہنما امام الہدا امام الانبیاء حبیب کبریا جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم واسطے میرے عزیز پیارے پیارے بھائیو ساتھیو دیوقار بزرگو اور جتوں تک آواز پہنچ رہی ہے سننے والی روحانی عزت والی ماں و معززات بہنوں دعا ہے اللہ مالک الملک میری تہاڈی اس خطبہ جمعۃ المبارک والی بابرکت مجلس نو اس حاضری نو جو کہ خالصتاً اللہ دی رضا اور خوشنودی واسطے ہے اللہ سونا اپنی بارگاہ جزیلہ رفیعہ اندر قبول و منظور فرمائے اور جو کچھ القرآن و سنناخ وچوں یعنی قرآن و سنت اندروں جو جو بیان ہو جائے جو جو پڑھیا پڑھایا جائے اللہ سونا او دیتے عمل دی وی توفیق عطا فرمائے تو محترم بلا تمہید بات شروع کرنے آ میں اج جڑا مسئلہ بیان کرنا چاہنا او ہے جی فضائل درود جیسا کہ میرے فضیلت الشیخ حضرت الاستاذ والد محترم حضرت مولانا قاری محمد یعقوب صاحب فیصل آبادی دامت برکاتہم العالیہ حافظہ اللہ تعالی سیرت النبی دے عنوانات شروع کیتے ہوئے تے سیرت دے وچوں سیرت دا ایک پہلو صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہے تے میں عرض کرنا میرا ویر درود نبی علیہ الصلات والسلام تے درود پڑھنا اسی اپنا جزو ایمان سمجھنے جیڑا بندہ حضور تے درود نہیں پڑھدا یا پیارے آقا جناب محمد الرسول اللہ
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दा नाम सुन के दुरूद न पढ़ने दा कायल असी उस बंदे नू बेईमान समझने। फिर बहस दी बात है, एक बहस होंदी है जड़ी दुनियादार दुनियावी मामले दे अंदर आपस अंदर बहस करदे ने, वो दुनिया दी बहस, ते जड़ी दीन दे बारे अंदर गुफ्तगू कीती जावे वो दीनी बहस होया करदी है। इंशाअल्लाह अहदीस विचों अल्लाह दे कुरान विचों बात बयान करांगे और कुछ ऐसे मुआमलात ने, कुछ ऐसियां चीजां के जिन्हां नू लोग दीन बनाए हुए और बिदआत खराफात जिन्हां नू दीन दा नाम दे दिता गया, शरीयत दा नाम दे दिता गया। प्यारे भाइयो, अगर दीन अंदर वादे घाटे दा इख्तियार होंदा ते अल्लाह कदी भी कुरान अंदर सूरह नजम नाजल ना फरमांदा। अगर दीन अंदर वादे घाटे दा इख्तियार होंदा ते अल्लाह दा कुरान कदी भी वलौ तकव्वल अलैना बअज़ल अकावील ए आयात अल्लाह दे कुरान अंदर ना आंदियां। दीन आसमाना तो नाजल होंदा है, नबी पैगंबर रसूल मैसेंजर ए सारे दे सारे हम माना लफज ने कि अल्लाह सुबहाना हुआ ताला दा दीन नबी ते रसूल ते नाजल होया करदा है, वह वही दी शक्ल अंदर आसमाना तो जिबरीले अमीन लैके आंदे या अल्लाह इलका फरमा देंदे ने, उंज दिल दिल च गल पा दित्ती जांदी है। फिर नबी दा ख्वाब भी वही दी किस्म होया करदा है। इस सारी दियां सारियां बातां नू समझ दियां होया, जान दियां बुझ दियां होया, फिर भी मौली साहब को गलती हो जाए तो मौली साहब अपनी बात ते पक्के हो जाते हैं कि नहीं जी मैं मौलाना साहब, मैं वड़ा हजरत साहब ते अल्लामा साहब, लिहाजा मेरी जुबान चो ये लफज जारी हो गए या मेरी कलम ने ये लफज लिख छोड़े ते दुनिया कायनात इधर दी उधर हो जावे, मेरे लफज लिखे हुए अगे पिछे नहीं हो सकते, ये मनन वास्ते तैयार नहीं होंदा। प्यारे भाइयो, दीन इस चीज का नाम नहीं है। सुनदियां जाना ओ केड़ा कोड़ा बेईमान जेड़ा सोने मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ते दुरूद ना पढ़दा होवे, एवें अल्जाम दरादियां नहीं होनी चाहीदियां, अल्जाम नहीं लगाने चाहिए, बात ओ होवे जेड़ी हकीकत ते मबनी होवे। तवज्जो फरमाना, दुरूद दुरूद असी दुरूद किंज पढ़ने आ, दुरूद दा फलसफा किए अल्लाह दे कुरान चो सानू की हुक्म होंदा है, आका अलैहि सलातु वस्सलाम दे फरमान विचो सानू केड़ी चीज मिलदी है, तवज्जो फरमा दिया जाना। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने दुरूद दी अहमियत एदे फदायल मनाकब नू अपनी पाक कलाम अंदर इरशाद फरमाया, फरमाया जी इन अल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अलन नबी। इत्थे लफ्ज़े नबी आया ही एवें ते पढ़िया भी एवें जाएगा, अगर इन वादा घाटा कीता जाएगा तो कुरान दे हरूफ मुखारज तो फिर बात बार हो जाएगी, अरब लहजे च बात बार हो जाएगी, फिर पढ़न दा गुनाह तो हो सकता है सवाब नहीं होगा। कुरान अपनी मर्जियों नहीं ना जी पढ़ना, कुरान अरब जे लहजे दे मुताबिक पढ़ना है। अल्लाहु अकबर कबीरा, अल्लाह सुबहानहु व तआला ने फरमाया, फरमाया जी बेशक अल्लाह और ओदे फरिश्ते मलाइका नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ते दुरूद पढ़ते ने, दुरूद भेज देने ना, अल्लाह या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लमू तस्लीमा। फरमाया ईमान वाले ओ, तुसी भी अल्लाह दे नबी ते दुरूद पढ़िया करो, तुसी भी आखिर जमा पैगंबर ते दुरूद ओ सलाम दे नजराने पेश कीता करो। अल्लाह खल्ला अल्लाह दा दुरूद की होया करदा है, अल्लाह अपने नबी ते रहमतां दा नुजूल फरमांदे ने, फरिश्तियां दा दुरूद ए होया करदा है, फरिश्ते नबी दे दराजात दी बुलंदी दी दुआ कीता करदे ने ना, ईमान वाले जड़ा दुरूद पढ़ देने ना, सल्लू सल्लू अलैहि वसल्लमू तस्लीमा।
ईमान वाले दुरूदो सलाम दियां छल्ला पांदे ने ना जदों वी आका दा नाम आंदा है इन्हां दी जुबान विचों ईमान वाले दी जुबान चोखी जारी होंदा है ना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तवज्जो फरमा दियां जाना इत्थों गल शुरू करिए मुस्लिम शरीफ दी हदीस पेश खिदमत करदा जावां मेरे तेरे महबूब अलैहिस्सलाम दे सहाबी हजरत अबू हुरैरा बा आवाज़े बुलंद जरा रज़ियल्लाहु ताला अन मेरे नबी जी दे सहाबा दा खासा है ओ वीर सोहना हाँ हाँ मेरे नबी जी दे सहाबा ते ओ ने ना अल्लाह दे नबी दे सामने सामने मेरे नबी जी दे घर दे सामने लेटे होंदे ने ना मता हुजूर दी जुबान अकदस अतहर आला औलाद विचों कोई ऐसा जुमला जारी हो जावे जिन्हों असी नोट ना कर सकीए जिन्हों असी लिख ना सकी साहबा हुजूर दे सजियों खबियों रहंदे अगे पीछे अल्लाह दे नबी बाग अंदर निकलदे साहबा भी मगर ही चले जांदे मेरे नबी घर अंदर आंदे मेरे नबी दे साहबा पीछे आ करके घर दे अगे बैठ जाया करदे अल्लाह दे नबी बाजार अंदर आंदे साहबा नबी दे नाल ही नाल बाजार अंदर पूरा प्रोटोकॉल देंदिया होया अल्लाह दे नबी नूं समामा याद आया है ना समामा बिन साल इहनूं कैदी बना करके लियांदा गया है ना मस्जिद नबी दे थम नाल पिलर नाल बन दिता गया है इधरों समामा नु हुजूर पुछिया समामा की खाले अंदा जी पूरी कायनात अंदरों तुसी मबगूज हो तुहाडा दीन मबगूज है हुजूर दूसरे दिन आए हुजूर तीसरे दिन आए अंदा जी पूरी जवाब ओहो दिंदा है अंदा अगर दुनिया है कायनात अंदर मैं किसे चीज तो नफरत करना ते तुहाडी जात ना अगर मैं किसे दीन को नफरत रखना ते तुहाडा दीन ना अल्लाह दे नबी तीसरे रोज फरमाया मेरे सहाबा समामा दियां रस्सियां खोल दियो एदा समान इनू वापस लौटा दियो हुण समामा निकलदा है ना एवें जदों मदीने दे बाहर एक कुएं दे करीब जा करके बह जांदा है घोड़ा चलांदा है अपने घर दी तरफ लेकिन कदम अगे नहीं जांदे जी अगे नहीं जांदा मुड़ करके दोबारा पलट के वापस मस्जिद नबी अंदर आ जांदा है अल्लाह दे नबी पुछिया समामा तेनू ते सी रुखसत कर दिता सी यार समामा जांदा क्यों नहीं है समामा कहंदा हुजूर हुण मैनू सब तो ज्यादा चंगी जात तुहाडी जात लगदी है सब तो बेहतर दीन तुहाडा दीन लगदा है वजह की बनी समामा वेखदा है हुजूर दा प्रोटोकॉल वेखिया मेरे नबी वुजू फरमांदे ने मेरे नबी जी दे सहाबा अल्लाह दे नबी हाथ धोंदे ने सहाबा नीचे कतरियां दे अगे हाथ कर देंदे ने ना मेरे नबी कुल्ली मुबारक फरमांदे ने ना सहाबा जल्दी जल्दी अगे हाथ कर देंदे ने मेरे नबी लुआबे दहन करना चाहते ने सहाबा हाथ करके जिस्मा ते गल्ला ते मल लैंदे ने ना अल्लाह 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 समामा सोच लेकिन खुदा दी कसम जेड़ा मुहम्मद अरबी दा प्रोटोकॉल है ऐसा प्रोटोकॉल कायनात अंदर वेखण अंदर नहीं आया अल्लाह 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 ए ते मेरे नबी जी दे सहाबा सुनना जदों मेरे नबी दे सहाबा दा नाम आवे तड़प जाया करबा आबादे बुलंद कह दिया कर रज़ियल्लाहु ताला हज़रत अबू हुरैरा माशाल्लाह रज़ियल्लाहु ताला हज़रत अबू हुरैरा बयान कर देने ना अबू हुरैरा गोंदे उस जात ना ए हदीस मेरे तेरे ताई पहुंच दी हज़रत अबू हुरैरा बयान कर देने ना अल्लाह दे नबी ने फरमाया जी मैं फरमाया मेरे
सहाबा जेड़ा बंदा मेरे ते एक मर्तबा दुरूद पढ़ लैंदा है अल्लाह हो देते दस रहमतां दा नुजूल फरमा देंदे न अल्लाह अल्लाह मुस्लिम दी हदीस है ना सुनते हैं जाना जरा मुत्तफकुन अलैह बुखारी और मुस्लिम दी रिवायत पेशे खिदमत करदा जावा मेरे नबी जी दे सहाबी हजरत खुमैद बिन सादी रजी अल्लाह तआला बयान कर देने ना अल्लाह दे नबी दे कुल सहाबा आए हुजूर दी खिदमत अंदर हाजिर होने तो बाद मेरे नबी दे सहाबा अर्ज कर देने ना कैफ नुसल्ली अलैह या रसूल अल्लाह अल्लाह दे रसूल असी तुहाडे ते कैफा कैसे हुजूर नुसल्ली हम दुरूद पढ़े आप पर या रसूल अल्लाह अल्लाह के नबी हम आप पे कैसे दुरूद पढ़े कैसे दुरूद भेजे फाकाल मेरे महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया कूलू मेरे साहबा तुसी एवें दुरूद पढ़िया करो मेरे नबी ने दुरूद सिखलाया अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद وَأَزْوَاجِهِ وَذُرِّيَّتِهِ كَمَا صَلَّيْتَ عَلَى إِبْرَاهِيمَ وَبَارِكَ عَلَى مُحَمَّدٍ وَأَزْوَاجِهِ وَذُرِّيَّتِهِ كَمَا بَارَكْتَ عَلَى إِبْرَاهِيمَ إِنَّكَ حَمِيدٌ مَجِيدٌ मेरे नबी ने दुरूद सिखाया मेरे नबी दे सहाबा फिर इंजे दुरूद पढ़दे होणगे ना जेड़ा दुरूद हुजूर दे सहाबा नू सिखलाया गया सहाबा ए नी अर्ज करदे या रसूल अल्लाह असी एक दुरूद बना करके लाए आया चेक कर लो गलतियां गलतियां कर दियो ना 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 सहाबा अर्ज करदे ने कैफ नुसल्ली अलैक या रसूल अल्लाह रसूल अल्लाह ने दुरूद सिखलाया फिर सहाबा ओहो दुरूद पढ़िया करदे सनना अल्लाह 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 कुतबे अहदीस के अंदर यानी अस्सी किस्म के दुरूद मौजूद ने अस्सी के करीब दुरूद मौजूद ने ना अल्लाह अल्लाह मैं ना कुछ रिवायात ज़ईफ भी होनगियां लेकिन मेरे नबी दे सहाबा कोलों दुरूद नहीं बनाने वाले अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह सुनते हैं जाना जरा नसाई शरीफ हदीस की किताब ओ दे अंदर रिवायत मौजूद है ना मेरे नबी दे सहाबी हजरत औस रज़ी अल्लाह ताला बयान कर देने मेरे महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया फरमाया जेड़ा बंदा मेरे ते एक मेरी दुरूद पढ़दा है एक मरतबा दुरूद पढ़ लैंदा है अल्लाह हो देते दस रहमतां दा नुजूल फरमा देंदे ने और ओदे दस गुनाह मुआफ कर दिते जांदे ने और दस दर्जे ओदे जन्नत अंदर बुलंद कर दिते जांदे ने दुरूद एक वेरी पढ़िया दस रहमतां दा नुज़ूल हो गया दस गुनाह मुआफ हो गए जन्नत अंदर दस दर्जे भी बुलंद हो गए अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह तिर्मिज़ी शरीफ दी एक रिवायत सुनदिया जाना हजरत इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला बयान कर देने ना अल्लाह दे नबी ने फरमाया फरमाया मेरे ते सब तो ज्यादा दुरूद पढ़ने वाला बंदा रोजे कयामत मेरे सब तो ज्यादा करीब होएगा जिन्ना मेरे ते कोई दुरूद पड़ेगा जितनी कसरत दे नाल दुरूद पड़ेगा जितना ज्यादा दुरूद पड़ेगा ए दुरूद दी बरकत दी वजह करके उतना ही ज्यादा मेरे करीब होएगा अल्लाह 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 सुनते हैं जाना यानी जिन्ना दुरूद होएगा उन्नी मेरे हुजूर दी रकाबत मिलेगी अल्लाहु अकबर तवज्जो फरमाते हैं जाना दारमी शरीफ हदीस की किताब है नसाई शरीफ भी हदीस की किताब है ना हजरत अब्दुल्ला बिन उम्मे हजरत अब्दुल्ला इब्ने मसूद रजी अल्लाह तआला बयान कर देने ना अल्लाह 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 मेरे महबूब अलैहिस्सलाम ने फरमाया इन لِلَّهِ مَلَائِكَةٌ سَيَّاحِينَ فِي الْأَرْضِ يُبَلِّغُونِي مِنْ أُمَّتِي السَّلَامُ فرمایا
सहाबा बेशक अल्लाह दे नूरी मलाइक अल्लाह दे फरिश्ते सयाहीन फिल अर्जी जमीन अंदर सयाहत करते ने टुरदे फिरदे ने घूमते फिरदे ने युबल्लिगूनी मेरे तक पहुंचांदे ने मिन उम्मत ये सलाम मेरी उम्मत जदों मेरे ते सलाम भेजदी है मेरे तक सलाम पहुंचाया जाता है। बोल जरा सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह अल्लाहु अकबर कबीरा। मेरे महबूब अलैहिस्सलाम दे जदों सलाम भेजिया जांदा हुजूर तई जांदा है तवज्जो फरमांदियां जाना वज़ाहत अगे चल के करने आना सही मुस्लिम दी एक रिवायत पेशे खिदमत करदा जावां। मेरे नबी दे सहाबी हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर इब्न लास रज़ियल्लाहु तआला बयान करदे ने ना अल्लाह दे नबी सहाबा दे अंदर इरशाद फरमाया फरमाया मेरे सहाबा जदों तुसी मुअज़्ज़िन मुअज़्ज़िन कहदियां सुनो तुसी उंज उंज जवाब दियो यानी ओवे ओवे जवाब दियो जिवें मुअज़्ज़िन अज़ान कह रहा है ना। हुण जदों मुअज़्ज़िन अज़ान पूरी कर लवे ते मेरे ते दुरूद पढ़ो क्योंकि मेरे साहबा जिहड़ा बंदा मेरे ते एक मरतबा दुरूद पढ़दा है अल्लाह ओहदे ते दस रहमतां दा नुज़ूल फरमा देंदे ने। सुभान अल्लाह तवज्जो फरमांदियां जाना सही बुखारी दी रिवायत पेशे खिदमत करदा जावां। मेरे नबी जी दे साहबी हजरत काब बिन उजरा रज़ी अल्लाह तआला सहाबी रसूल बयान करदे ने ना अल्लाह अकबर अल्लाह अल्लाह मेरे महबूब अलैहिस्सलाम दे साहबी हजरत काब बिन उजरा बयान कर देने ना साहबा अल्लाह दे नबी दी खिदमत अंदर हाजिर होए हाजिर हो करके अर्ज कर देने या रसूल अल्लाह अल्लाह दे रसूल सलाम ते सानू नमाज अंदर सिखला दिता गया है असी नमाज अंदर पढ़ने आना अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाह व बरकात अल्लाह दे नबी सलाम ते असी नमाज अंदर भेज देने आ कई فَنُصَلِّي عَلَيْكَ يَا رَسُولَ اللَّهِ اللَّهَ دے رسول اسی تواڈے تے درود کیویں پڑھیے اسی تواڈے تے درود کیویں بھیجئے اللہ دے نبی سلام تے سکھلا دتا گیا حضور درود بھی سکھلا دیجئے نا मेरे नबी दुरूद इब्राहिमी सिखलाया अल्लाह दे नबी पढ़ करके सुनाया सहाबा याद कर लिया दुरूद इब्राहिमी अल्लाह अल्लाह अल्लाह। लेकिन मैं मेरा वीर अर्ज करना सहाबा दी अज़मत ते शान दे क्या कहने सलाम ते नमाज अंदर पढ़ लेंदे ने लेकिन दुरूद किवें खुद नहीं बनांदे खुद वज़ा नहीं करदे खुद अल्फाज नहीं तराशदे बल्कि आके अल्लाह दे नबी दे हुज़ूर अर्ज करदे ने या रसूल अल्लाह असी दुरूद किवें पढ़िए सलाम ते सिखला दिता गया हुजूर जी दुरूद भी सिखला दियो ना। मेरे नबी दुरूद सिखलाया अल्लाह अल्लाह अल्लाह। ओ बिरिया असी नी दुरूद पढ़ने आ हुजूर दा सिखलाया होया दुरूद पढ़ने आ असी खुद साख्ता दुरूद पढ़ने दे कायल नहीं आ। हां हां तवज्जो फरमाना जरा मैं ना मेरे नबी दे सहाबा तो वध के हुजूर नाल प्यार करने वाला कोई नहीं हो सकदा तो वध करके हुजूर दिया खिदमत करने वाला कोई नहीं हो सकता। मेरे नबी जी दे सहाबा तो ज्यादा कोई अरबी नहीं जान सकता खुद अल्फाज वजा नहीं करते खुद दुरूद नहीं बनाते लेकिन 15वीं 13वीं 14वीं सदी के मुसलमान नू जरूरत पेश आ गई मौली साहब नू एक मौली साहब दुरूद लिखिया दुरूद ताज के नाम के नाल ए दूजे मौली पसंद ना आया उन्हें दुरूद माही लिख छोड़िया उन्हें एक नू तीसरे मौलवी नू दोवें पसंद ना आए उन्हें हजारा लिख छोड़िया लक्की लिख छोड़िया मुख्तलिफ किस्म के दुरूद जिन्हों का हदीस अंदर तस्करा नहीं है ना उन्होंने दुरूदा नू यानी उन्होंने छोटे छोटे पंफलट बना करके तकसीम कर दिते गए फिर सारिया का दुरूद बनाया होया मेरे तेरे फैसलाबाद एक मौली साहब नू पसंद ना आया उन्होंने दुरूद लिख छोड़िया। अल्लाह अज भी अक्सर अजान तो पहले पढ़िया जाता है ना खुद साख्ता दुरूद है ना ना ना
ਸੁਣਨਾ ਨਾ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾ ਜ਼ਰਾ ਤਿਰਮਜ਼ੀ ਨਸਾਈ ਔਰ ਦੀਗਰ ਕੁਤਬੇ ਹਦੀਸ ਅੰਦਰ ਰਿਵਾਇਤ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਜੀ ਦੇ ਕੋਲ ਇੱਕ ਸਹਾਬੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਆ ਕਰਕੇ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਮੈਨੂੰ ਦੁਆ ਸਿਖਲਾ ਦਿਓ ਹਜ਼ੂਰ ਮੈਨੂੰ ਦਰੂਦ ਸਿਖਲਾ ਦਿਓ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਜੀ ਨੇ ਲੰਬੀ ਹਦੀਸ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਦਰੂਦ ਸਿਖਲਾਇਆ ਹੁਣ ਸਹਾਬੀ ਰਸੂਲ ਜਿੱਥੇ ਦਰੂਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲਫ਼ਜ਼ ਬੋਲੇ ਵਾ ਨਬੀ ਕੱਲਦੀ ਅਰਸਲਤਾ ਹੁਣ ਸਹਾਬੀ ਰਸੂਲ ਉਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਪੜ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਨਾ ਵਾ ਰਸੂਲੀ ਕੱਲਦੀ ਅਰਸਲਤਾ ਯਾਨੀ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਜਦੋਂ ਦਰੂਦ ਸਿਖਲਾਇਆ ਜਵਾਬ ਅੰਦਰ ਸਹਾਬੀ ਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ ਸਹਾਬੀ ਜ਼ਰਾ ਪੜ ਕੇ ਸੁਣਾਵੇ ਨਾ ਤੈਨੂੰ ਭਲਾ ਯਾਦ ਵੀ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਵਕਤਨ ਫਵਕਤਨ ਸਹਾਬਾ ਦਾ ਇਮਤਿਹਾਨ ਲਿਆ ਕਰਦੇ ਸਨ ਨਾ ਅੱਲਾਹ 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 ਹੁਣ ਸਹਾਬੀ ਜਦੋਂ ਲਫ਼ਜ਼ੇ ਨਬੀ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਲਫ਼ਜ਼ੇ ਰਸੂਲ ਦਾ ਇਜ਼ਾਫਾ ਕਰਦੇ ਨੇ ਨਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਸਹਾਬੀ ਰੁਕ ਜਾਓ ਇੱਥੇ ਅਰਸ਼ਾਂ ਤੋਂ ਲਫ਼ਜ਼ੇ ਨਬੀ ਨਾਜ਼ਲ ਹੋਇਆ ਏ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਵੀ ਲਫ਼ਜ਼ੇ ਰਸੂਲ ਦਾਖਲ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਮੇਰੇ ਸਾਹਾਬੀ ਤੁਸਾਂ ਕਿਵੇਂ ਜੁਰਅਤ ਫਰਮਾ ਲਈ ਤੁਸਾਂ ਕਿੰਜ ਲਫ਼ਜ਼ੇ ਰਸੂਲ ਦਾਖਲ ਕਰ ਲਿਆ ਹਜ਼ੂਰ ਮੈਂ ਤੇ ਜਜ਼ਬਾ ਅਕੀਦਤ ਦੇ ਨਾਲ ਹਜ਼ੂਰ ਮੈਂ ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਆਂਦੇ ਨੇ ਜੀ ਜਜ਼ਬਾ ਅਕੀਦਤ ਦੇ ਨਾਲ ਬਿਦਤ ਹਸਨਾ ਹੈ ਬਿਦਤ ਸਈਆ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਯਾਨੀ ਚੰਗੀ ਬਿਦਤ ਰੱਖਨੇ ਆ ਅੱਛਾ ਜੀ ਅਸੀਂ ਬਿਦਤ ਦਾ ਕੰਮ ਕਰਨੇ ਆ ਤੇ ਫਿਰ ਸਾਡੀ ਬਿਦਤ ਚੰਗੀ ਤੇ ਹੋਈ ਨਾ ਜੀ ਅਸੀਂ ਬਿਦਤ ਕਰਨੇ ਆ ਤੇ ਚੰਗੀ ਕਰਨੇ ਮੰਦੀ ਤੇ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਬਿਦਤ ਸਈਆ ਤੇ ਹਮ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਸਹਾਬੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦਿਲ ਅੰਦਰ ਜਜ਼ਬਾ ਅਕੀਦਤ ਸੀ ਕਿ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਬੀ ਤੇ ਨਬੀ ਤੇ ਇੱਕ ਆਮ ਇਲਾਕੇ ਵਾਸਤੇ ਹੋਇਆ ਕਰਦਾ ਰਸੂਲ ਦੀ ਤੇ ਫਿਰ ਰਸਾਲਤ ਹੋਇਆ ਕਰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਇਹ ਵੱਡਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਹਜ਼ੂਰ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਬੀ ਮੈਨੂੰ ਯਾਦ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਲਫ਼ਜ਼ ਰਸੂਲ ਚੱਲੇ ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਿਹਤਰ ਤੇ ਪਿਆਰੀ ਬਾਤ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਇਆ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਸਹਾਬੀ ਨਹੀਂ ਅਰਸ਼ਾਂ ਤੋਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਬੀ ਆਇਆ ਏ ਮੈਂ ਮੁਹੰਮਦ ਵੀ ਇੱਥੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਬੀ ਪੜਾਂਗਾ ਤੂੰ ਵੀ ਇੱਥੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਨਬੀ ਪੜ੍ਹੇਗਾ ਅੱਲਾਹ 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 ਮੈਂ ਆ ਨਵੀਰ ਸੁਹਣਿਆ ਅਸੀਂ ਤੇ ਉਹ ਲੋਕ ਆ ਜਿਹਨੇ ਆ ਜਿਹੜੇ ਆਖਨੇ ਆ ਕਿ ਸਾਡੀ ਤੇ ਨਾ ਨਮਾਜ਼ ਦਰੂਦ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਨਾ ਸਾਡੀ ਨਮਾਜ਼ ਦਰੂਦ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਸਾਡੀ ਨਮਾਜ਼ ਫਾਤਿਹਾ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ ਇੱਥੇ ਅਜਬ ਜੇ ਜੁਮਲੇ ਬੋਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਮਰ ਗਿਆ ਮਰਦੂਦ ਫਾਤਿਹਾ ਨਾ ਦਰੂਦ ਨਾ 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 ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਸਕਣਾ ਫਿੱਕੀ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਕੁਰਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਤਸ਼ਬੀਹ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਕਿਤਾਬਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਨਮਾਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਫਾਤਿਹਾ ਨਾ ਪੜੋ ਨਮਾਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਦਰੂਦ ਨਾ ਪੜੋ ਅਸੀਂ ਨੇ ਨਾ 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 ਸਾਡੀ ਨਮਾਜ਼ ਸਾਡੀ ਇਬਾਦਤ ਵੀ ਦਰੂਦ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਨਾ ਮੁਕੰਮਲ ਹੈ ਸਾਡੀ ਇਬਾਦਤ ਦਰੂਦ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਨਾ ਮੁਕੰਮਲ ਹੈ ਸਾਡੀ ਨਮਾਜ਼ ਵੀ ਫਾਤਿਹਾ ਤੋਂ ਬਗੈਰ ਨਾ ਮੁਕੰਮਲ ਹੈ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਆ ਜਾਣਾ ਜ਼ਰਾ ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦੇ ਸਹਾਬੀ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁਰ ਰਹਿਮਾਨ ਇਬਨ ਆਫ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਜੀ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਸਟੇਜ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪਿੱਛੋਂ ਵੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਵੇ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੋ ਪਤਾ ਚੱਲ ਜਾਵੇ ਸਹਾਬਾ ਦੇ ਦੀਵਾਨੇ ਤੇ ਪਰਵਾਨੇ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਸਹਾਬਾ ਤੇ ਜਾਨ ਛਿੜਕਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਹਾਬਾ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਦੀ ਖਾਤਰ ਗਰਦਨਾ ਕਟਾਉਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਜੁਰਅਤ ਹੀ ਨਾ ਹੋਵੇ ਸਹਾਬਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅੰਦਰ ਗੰਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਨ ਦੀ ਇਹ ਤੇ ਮੈਂ ਤੂੰ ਢਿੱਲਾਂ ਦਿੱਤੀਆਂ ਸਹਾਬੀ ਰਸੂਲ ਦਾ ਨਾਮ ਆਇਆ ਪਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਰਸੂਲ ਦਾ ਵੀ ਨਾਮ ਆਇਆ ਪਤਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਹਾਂ ਜੇ ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਵੀ ਪਈ ਤੇ ਘੇਰਾ ਪਾ ਕੇ ਮਜਲਸ ਬਣਾ ਕੇ ਬਹਿ ਗਏ ਤੇ ਫਿਰ ਖੁਦ ਸਾਖਤਾ ਦਰੂਦ ਦੀ ਜਨਾਬ ਪੂਰੀ ਛਲ ਪਾ ਕੇ ਘੰਟਾ ਡੇਢ ਘੰਟਾ ਝੜੀ ਲਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਘਰ ਵਾਪਸ ਤੁਰ ਗਏ ਤੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਨਾ ਵੀਰਿਆ ਇਹ ਅਮਲ ਹੀ ਫਿਰ ਐਸਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਇਹ ਤੇ ਨਾ ਇਹ ਅਮਲ ਅਰਸ਼ਾਂ ਤੇ ਚੜ੍ਹ ਸਕਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹਦੇ ਤੇ ਸਟੈਂਪ ਮੁਹੰਮਦੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਖੁਦ ਸਾਖਤਾ ਦਰੂਦ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਦੀ ਮੋਹਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲੱਗੀ ਤੇ ਜਿਸ ਕੰਮ ਤੇ ਪਿਆਰੇ ਆਕਾ ਦੀ ਮੋਹਰ ਨਾ ਲੱਗੀ ਹੋਵੇ ਉਹ ਕੰਮ ਅਰਸ਼ਾਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾ ਸਕਦਾ ਉਹ ਅਮਲ ਅਰਸ਼ਾਂ ਦੀ ਤਰਫ ਰਵਾਨਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹ ਜ਼ਮੀਨ ਦੀ ਤਰਫ ਹੀ ਆਏਗਾ ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਸਾਹਾਬੀ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁਰ ਰਹਿਮਾਨ ਇਬਨ ਆਫ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਬਿਆਨ ਕਰ ਦੇਣਾ ਬੁਖਾਰੀ ਅੰਦਰ ਰਿਵਾਇਤ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਨਿਕਲੇ ਐਵੇਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਚੋਂ ਨਿਕਲੇ ਤੇ ਨਿਕਲਦੇ ਚਲੇ ਗਏ ਬਾਹਰ ਖੇਤਾਂ ਖਲਿਆਨ ਦੀ ਤਰਫ ਨਿਕਲੇ ਨੇ ਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬਦੁਰ ਰਹਿਮਾਨ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਪਿੱਛੇ ਮੈਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਮਗਰ ਮਗਰ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਇੱਕ ਖਜੀਆਂ ਦੇ ਬਾਗ ਅੰਦਰ ਖਜੂਰਾਂ ਦੇ
अंदर जाके कयाम फरमाया, मेरे नबी झट बैठे, मैं हुजूर नु बैठिया वेखिया, अल्लाह दे नबी उत्थे उसे वेले सजदे दे अंदर चले जांदे ने, मेरे नबी ने तवील सजदा फरमाया, लंबा सजदा फरमाया, इतना लंबा सजदा हजरत अब्दुल रहमान अर्ज करदे ने कि हजरत अब्दुल रहमान बयान करदे आ होया, आंदे ने मैं हुजूर दे कोल चला गया, मेरे दिल दे अंदर ख्याल आया शायद इतना लंबा ते सजदा नहीं होया करदा, शायद अल्लाह दे नबी खालके हकीकी दी मुलाकात नु ते नहीं चले गए, यानी जान दा खतरा लाहिक हो गया। हजरत अब्दुल रहमान कहंदे ने मैं चुप करके खलोता होया, हुन डरदियां डरदियां हुजूर नु बुलावा वी ना, हुजूर नु कुछ आखा वी ना, अल्लाह दे नबी एवें सजदे तो उठे ते मेरी तरफ वेखिया, मेरे चेहरे दी परेशानी नु वेख करके हुजूर फरमाया अब्दुल रहमान की मसला बन गया। हजरत अब्दुल रहमान बोले या रसूल अल्लाह, अल्लाह दे रसूल मैनू इंज इंज करके तशवीश लाहिक हो गई। हुजूर तशवीश हुई, अल्लाह दे नबी ने जवाब दिता नहीं नहीं अब्दुल रहमान ऐसी बात नहीं सी ना, हाँ हाँ मेरे कोल हुणे हुणे जिबरील आए सन, जिबरील आ करके कहा हुजूर क्या मैं तुहानू खुशखबरी ना सुना दिया। मैं क्या जिबरील क्यों नहीं खुशखबरी होनी चाहिए ना। हजरत जिबरील बोले कहंदे ने हुजूर बेशक अल्लाह तुहाडे वास्ते फरमाउंदे ने, अल्लाह ने तुहाडे वास्ते फरमाया है जेड़ा बंदा जेड़ा तुहाडा उम्मती तुहाडे ते दुरूद पड़ेगा मैं ओदे ते अपनी रहमत नाजल कर दियांगा, जेड़ा तुहाडा कोई उम्मती मेरे ते सलाम भेजेगा मैं ओदे ते अपनी सलामती नाजल फरमा दियांगा। दुरूदो सलाम पढ़न वाला जेड़ा बंदा कहंदा है ना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद व अला आल मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहिम व अला आल इब्राहिम इन्नक हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्म बारिक अला मुहम्मद व अला आल मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहिम व अला आल इब्राहिम इन्नक हमीदुम मजीद। ओ यकीन जान लवे बुखारी दी रिवायत है कि रब दी तरफो रहमत भी ओदे ते नाजिल हो गई और अल्लाह दा सलाम भी ओदे ते आ गया। अल्लाहु अकबर लाला दुरूद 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 तवज्जो फरमा दिया जाना। अबू दाऊद शरीफ दी रिवायत पेश खिदमत करदा जावा, मेरे नबी दे सहाबी हजरत औस बिन औस रजी अल्लाहु ताला बयान करदे ने, मेरे महबूब अलैहि सलाम ने फरमाया फरमाया तुहाडे दिनां दे विचों सब तो अफजल दिन जुमे दा दिन है ना, एदे अंदर आदम अलैहि सलाम नु पैदा फरमाया गया, इसे दिन दे अंदर उन्हां रूह नु कबज फरमाया गया, ऐसे दिन दे अंदर नफ़ाए उलाए ना, ए दे अंदर ही नफ़ाए सानिया, यानी कयामत दी पहली फूक भी ऐसे दिन अंदर ते दूसरी फूक भी ऐसे दिन अंदर वजेगी ना। मेरे महबूब ने फरमाया फरमाया मेरे साहबा इस करके जुमे वाले दिन मेरे ते कसरत नाल दुरूद पढ़िया करो, नाले फरमाया तुहाडा दुरूद मेरे ताई पेश कीता जांदा है ना। रावी अर्ज करदे ने, रावी बयान कर दिया होया, रावी कहंदे ने सहाबा ने अर्ज कीती या रसूल अल्लाह, अल्लाह दे रसूल साडा दुरूद तुहाडे ते किवें पेश कीता जाएगा, हालांकि या रसूल अल्लाह कबर दे अंदर अरमता कबर दे अंदर ते हड्डियां बुसीदा हो जाया करदियां ने, जिस्म गल सड़ जांदा है ना, हुजूर ओथे दुरूद तुहाडे ते किवें पेश कीता जाएगा। मेरे नबी ने फरमाया फरमाया सहाबा इन अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ला हर अर्ज़ी अज सादल अंबिया फरमाया साहबाद अबू दाऊद तो इलावा दूसरी हदीस अंदर लफ़्ज़ ने ना फरमाया बेशक अल्लाह ने जमीन ते अंबिया दे जिस्मां नु खावण नु हराम करार दे छोड़िया है, नबियां दे जिस्म उंजे महफूज होणगे ना, इन्हां नु ना ते कोई जानवर जरर पहुंचा सकदा है ना ही इन्हां नु मट्टी खा सकदी है। अल्लाह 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 ए ते मासूमान इल्जात खतावां होया करदियां ने नबियां दियां, यानी नबियां दियां ते मासूमान इल खत
ਅਦਾ ਹੋਇਆ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ। ਇਸੇ ਕਰਕੇ ਇਕਬਾਲ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਅਲੈ ਲਿਖਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਆਂਦੇ ਨੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਦੀ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਨਾ, ਯਾਨੀ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਸੇ ਬਿਹਤਰ ਹੈ ਇਨਸਾਨ ਹੋਣਾ, ਮਗਰ ਇਸ ਮੇ ਪੜਤੀ ਹੈ ਮਿਹਨਤ ਜ਼ਿਆਦਾ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹ। ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਉਂਦਿਆਂ ਜਾਣਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹੁ ਤਾਲਾ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਅਬੂ ਦਾਊਦ ਸ਼ਰੀਫ ਅੰਦਰ ਰਿਵਾਇਤ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਨਾ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਕਬਰਸਤਾਨ ਨਾ ਬਣਾਓ ਔਰ ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਨੂੰ ਈਦ ਨਾ ਬਣਾਓ। ਈਦ ਦਾ ਕੀ ਮਤਲਬ? ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਕਬਰਸਤਾਨ ਨਾ ਬਣਾਓ ਤੇ ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਨੂੰ ਈਦ ਨਾ ਬਣਾਓ, ਯਾਨੀ ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਤੇ ਜਲਸਾ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ, ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਤੇ ਜਲੂਸ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਤੇ ਮੇਲਾ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਤੇ ਉਰਸ। ਈਦ ਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ, ਜਾਓ ਪੂਰੀ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਉਲਮਾ ਕੋਲੋਂ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛੋ। ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬਾ ਮੇਰੀ ਕਬਰ ਨੂੰ ਈਦ ਨਾ ਬਣਾਇਆ ਜੇ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਨਾਲੇ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਤੇ ਦਰੂਦ ਪੜੋ, ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਥੇ ਕਿਤੇ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤੁਹਾਡਾ ਦਰੂਦ ਮੇਰੇ ਤਾਈਂ ਪਹੁੰਚ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਨਾ। ਮੈਂ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਹਦੀਸਾਂ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀਆਂ, ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਇਆ ਤੁਹਾਡਾ ਦਰੂਦ ਮੇਰੇ ਤਾਈਂ ਪਹੁੰਚਦਾ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਇਹ ਨਹੀਂ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬਾ ਮੈਂ ਵੀ ਜਵਾਬ ਦੇਣਾ ਤੁਹਾਡੀ ਬਾਤ ਦਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਵੀ ਮੇਰੀ ਬਾਤ ਪਹੁੰਚੇਗੀ। ਨਾ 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 ਨਾ, ਉਹ ਗਿਰੀਆ ਇੱਥੇ ਆਲਮੇ ਬਰਜ਼ਖ, ਇੱਥੇ ਬਰਜ਼ਖ ਦਾ ਜਹਾਨ ਹੈ, ਇਹ ਬਰਜ਼ਖ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੇ ਈਮਾਨ ਲੈ ਕੇ ਆਣਾ, ਇਹ ਤੇ ਈਮਾਨ ਬਿਲ ਗੈਬ ਦੀ ਕਿਸਮ ਹੈ। ਬਰਜ਼ਖ ਦਾ ਜਹਾਨ, ਅਗਲਾ ਜਹਾਨ, ਬਰਜ਼ਖ ਦਾ ਮਤਲਬ ਪਰਦਾ, ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਇਸ ਜਹਾਨ ਕੋਲੋਂ ਪਰਦਾ, ਨਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਸ ਜਹਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਟੈਕਟ, ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਸ ਜਹਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਟੈਕਟ। ਹਾਂ, ਦਰੂਦ ਪੇਸ਼ ਕਿਵੇਂ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਭੇਜਿਆ ਕਿਵੇਂ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਸਲਾਮ ਪਹੁੰਚਦਾ ਕਿਵੇਂ, ਵੱਲਾਹੁ ਆਲਮ ਬਿਸਵਾਬ, ਅੱਲਾ ਬਿਹਤਰ ਜਾਣਦੇ ਨੇ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਕਬੀਰਾ। ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਉਂਦਿਆਂ ਜਾਣਾ, ਬਹਿਕੀ ਦੀ ਇੱਕ ਰਿਵਾਇਤ ਪੇਸ਼ ਕਰਦਾ ਜਾਵਾਂ, ਹਸਨ ਦਰਜੇ ਦੀ ਰਿਵਾਇਤ ਨਾ, ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਦੇ ਸਹਾਬੀ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کر دینے، قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من نسی الصلاۃ علی خطیئہ بہ طریق الجنہ۔ فرمایا جڑا میرے تے درود پڑھنا بھول گیا او جنت دا راہی بھول گیا، ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਤੇ ਦਰੂਦ ਪੜਨਾ ਭੁੱਲ ਗਿਆ ਜੰਨਤ ਦਾ ਰਾਸਤਾ ਭੁੱਲ ਗਿਆ। ਜੋ ਬੰਦਾ ਮੈਂ ਮੁਝ ਪੇ ਦਰੂਦ ਪੜਨਾ ਭੁੱਲ ਗਿਆ, ਵੋ ਬੰਦਾ ਜੰਨਤ ਕਾ ਰਾਸਤਾ ਹੀ ਭੁੱਲ ਗਿਆ। ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਉਂਦਿਆਂ ਜਾਣਾ, ਅੱਲਾਹ ਖੱਲਾ ਅੱਲਾਹ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਦੇ ਸਹਾਬੀ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਹਦੀਸ ਦੀ ਕਿਤਾਬ ਜਾਮੇ ਤਿਰਮਜ਼ੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਰਿਵਾਇਤ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਨਾ, ਸਹੀ ਦਰਜੇ ਦੀ ਰਿਵਾਇਤ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਇਆ ਰਾਗੀਮਾ ਅੰਫੁਰਾ ਜੁਲਿਨ, ਰਾਗੀਮਾ ਦਾ ਮਤਲਬ ਡਸਟ ਤੇ ਖਾਕ, ਯਾਨੀ ਮੱਟੀ ਹੋਇਆ ਕਰਦਾ ਨਾ, ਅਨਫ ਦਾ ਮਤਲਬ ਨਾਕ ਹੋਇਆ ਕਰਦਾ, ਰਜੁਲਨ ਦਾ ਮਤਲਬ ਆਦਮੀ ਹੋਇਆ ਕਰਦਾ ਹੈ ਨਾ, ਉਸ ਬੰਦੇ ਦਾ ਨਾਕ ਖਾਕ ਅਲੂਦ ਹੋ ਜਾਏ। ਇਹ ਅਰਬੀ ਦਾ ਜੁਮਲਾ ਹੈ ਨਾ, ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇਹਦਾ ਤਰਜਮਾ ਇਹ ਬਣੇਗਾ, ਯਾਨੀ ਉਹ ਬੰਦਾ ਜ਼ਲੀਲ ਹੋ ਜਾਏ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਜ਼ਲੀਲ ਉਹ ਖਾਰ ਹੋ ਜਾਏ, ਉਹ ਬੰਦਾ ਤਬਾਹ ਹੋ ਬਰਬਾਦ ਹੋ ਜਾਏ। ਰਾਗੀਮਾ ਅਨਫੁਰਾ ਜੁਲਿਨ। ਸਹਾਬੀ ਅਰਜ਼ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਯਾ ਰਸੂਲਲਾ, ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜਿਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅੰਦਰ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਹੋ ਨਾ? ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕੀਤਾ ਜਾਏ ਔਰ ਮੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਸੁਣ ਕਰਕੇ ਮੇਰੇ ਤੇ ਦਰੂਦ ਨਾ ਪੜੇ। ਰਾਗੀਮਾ ਅਨਫੁਰਾ ਜੁਲਿਨ, ਫਰਮਾਇਆ ਉਹ ਬੰਦਾ ਜ਼ਲੀਲ ਹੋ ਜਾਏ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਤੇ ਦਰੂਦ ਨਹੀਂ ਪੜਦਾ ਮੇਰਾ ਜ਼ਿਕਰ ਸੁਣ ਕਰਕੇ। ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਉਂਦਿਆਂ ਜਾਣਾ, ਅੱਲਾਹ ਅੱਲਾਹ, ਮੇਰੇ ਮਹਬੂਬ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਦੇ ਸਹਾਬੀ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਨੇ ਨਾ, ਮੁਸਨਦ ਅਹਿਮਦ ਸ਼ਰੀਫ ਦੀ ਰਿਵਾਇਤ ਹੈ ਨਾ, ਸਹੀ ਦਰਜੇ ਦੀ ਰਿਵਾਇਤ। ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਹੜੀ ਕੌਮ ਜਿਸ ਮਜਲਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ ਔਰ ਨਬੀ ਅਲੈਹਿਸਸਲਾਮ ਤੇ ਦਰੂਦ ਨਹੀਂ ਭੇਜਦੀ, ਅਗਰ ਉਹ ਲੋਕ ਕਿਆਮਤ ਵਾਲੇ ਦਿਨ ਜੰਨਤ ਅੰਦਰ ਦਾਖਲ ਕਰ ਵੀ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣ ਤੇ ਇਹ ਮਜਲਸ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਇਹ ਮਜਲਸ ਤੇ ਬਾਇਸ ਹਸਰਤ ਤੇ ਅਫਸੋਸ ਹੋਏਗੀ। ਆਖਣਗੇ ਯਾਰ ਕਾਸ਼ ਜਿਹੜੀ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਫਲਾਣੀ ਮਜਲਸ ਤੇ ਮਹਿਫਲ ਸਜਾ ਕੇ ਬੈਠੇ ਸਾਂ, ਕਾਸ਼ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਤੇ ਦਰੂਦ ਪੜ ਲੈਂਦੇ ਉਸ ਮਜਲਸ ਅੰਦਰ, ਕਾਸ਼ ਉਸ ਮਜਲਸ ਅੰਦਰ ਖੁਦਾ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ ਲੈਂਦੇ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ ਅੱਲਾਹ। ਤਵੱਜੋ ਫਰਮਾਉਂਦਿਆਂ ਜਾਣਾ, ਯਾਦ ਆਇਆ ਮਾਖਿਰੁਲ ਕਾਦਰੀ, ਕਿਆ ਅਜਬ ਜਿਹੇ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਝੜੀਆਂ ਲਾ ਗਿਆ ਹੈ ਨਾ, ਆਂਦਾ ਸਲਾਮ ਉਸ ਪਰ, ਸਲਾਮ
सलाम दा नजराना अकीदत पेश की ताखीरी कर दी माहिर ने। सलाम उस पर के जिसने बेकसों की दस्तगिरी की। दस्तगिरी नु यार नेगेटिव ते पॉजिटिव दा ख्याल करे, जे नेगेटिव ना लैके जाए जे पॉजिटिव लैके जाए जे। अक्सर मेरे साथी मेरी जमात दे साथी कहंदे ने जी हजरत दस्तगीर ते अल्लाह है, तुसीं आप कहंदे हो दस्तगीर अल्लाह है। ओ मैं कहा भाई जान गरीब नदार बेकस मोहताज इस तरह दे लोग आ जांदे सन। माई खौला बिन तसाल बाईया ओ ज़िहार वाला मसला लै करके अल्लाह दे नबी ने जांदिया टोकरा खजूर दा चुकवा दिता। मां शीमा आ जांदियां ने अल्लाह दे नबी फरमाया से आबा 100 ऊंट देण नूं दिल करदा पैण नूं 100 ऊंट दे के रवाना फरमा छोड़िया। अल्लाहु अकबर कबीरा सैकड़ों वाकयात। सलाम उस पर के जिसने बेकसों की दस्तगिरी की। सलाम उस पर, सलाम उस पर के जिसने बादशाही में फकीरी की। सलाम उस पर के असरार मोहब्बत जिसने समझाए। सलाम उस पर के जिसने जख्म खाकर फूल बरसाए। सलाम उस पर के जिसके घर में चांदी थी न सोना था। सलाम उस पर के टूटा बोरिया जिसका बिछोना था। सलाम उस पर, सलाम उस पर के जिसका जिक्र है सहायफ में। सलाम उस पर हुआ मजरूह जो बाजारे तायफ में। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करोड़ों बार दुरूद व सलाम। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तवज्जो फरमा दिया जाना जरा। जामे तिर्मिज़ी के अंदर रिवायत मौजूद है ना। साहेब मिश्कात, मिश्कात अंदर भी लेकर के आए ने ना। हसन दर्जे की रिवायत पेश करता जावा। रिवायत हजरत हुसैन इब्ने अली तो रज़ी अल्लाह ताला हजरत हुसैन बयान कर देने। नाना जान ने फरमाया, फरमाया ओ बंदा बखीले जिस बंदे दे सामने मेरा जिक्र किया जाता है, मेरा तस्करा किया जाता है, मेरा जिक्र सुन करके मेरे ते दुरूद नहीं पढ़ता वो बंदा बखीले। हाँ हाँ असी ते दुरूद पढ़ने हैं, दुरूद नु जुज़्वे ईमान समझने हैं। लेकिन फ्रॉड एक हवाला, अक्सर जगह ते एक बोर्ड वेखण अंदर आया सावे जे रंग दा, सबज रंग दा, ग्रीन कलर दा एक बोर्ड लग्या हुंदा है। उहदे ते खुद साख्ता दुरूद लिख के फ्रॉड करदे आ नीचे नबी दी सही हदीस दा तर्जमा लिख दिता जांदा है कि दुरूद पाक पढ़ने वाले पर अल्लाह की रजा और रहमत लिख दी जाती है। बिल्कुल सही हदीस, रब दी रजा ते रहमत लिख दित्ती जांदी है, ये हदीस दा तर्जमा है। लेकिन मौली साहब जिहड़ा उत्ते दुरूद लिखा है हदीस अंदरों साबित कर दियो, ज़ईफ रिवायत भी साबित कर दियो, असीं तां वी पढ़ना शुरू कर देंगे। सनद दे एतबार नाल कमजोर रिवायत भी हजरत जी पेश करो, असीं ये पढ़ना शुरू कर देने। नहीं तो पढ़ तू भी सारे मुसलमान पढ़न। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हर हदीस की किताब अंदर मुख्तसर दुरूद और सलाम मौजूद है ना। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तवज्जो फरमा दिया जाना। नफली इबादत के अंदर, दुआ के अंदर मेरे नबी ते कसरत नाल दुरूद पढ़ने के बारे अंदर सुन दिया जाना। रिवायत तिर्मिज़ी शरीफ दी, अल्लामा अल्बानी रहमतुल्लाह अलैह ने इस रिवायत नु सही आख्या है ना। तवज्जो फरमा दिया जाना। मेरे नबी अलैहिस्सलाम दी खिदमत दे अंदर हजरत उबई बिन काब रज़ी अल्लाह तआला अन हाजिर होए, हाजिर होकर के अर्ज कर देने या रसूल अल्लाह मैं अपना एक मसला लेकर के आया तुहाडी खिदमत दे अंदर। फरमाया उबई दस ना की मसला है। हजरत उबई बोले अंदरे अल्लाह दे नबी जी मैं अपनी इबादत दा नफली इबादत दा शेड्यूल ते तरीका बनाया होया। या रसूल अल्लाह चार हिस्से ने मेरी नफली इबादत दे। एक दे अंदर मैं जिक्र अज़कार करना, दूसरे दे अंदर मैं नफलो नवाफल अदा करना, तीसरे हिस्से दे अंदर तुहाडे ते दुरूद पढ़ लेना, चौथे हिस्से दे अंदर हाथ उठा लेना ते रब नू मना लेना। मेरे नबी ने फरमाया उबई नाले हजरत उबई अर्ज कर देने या रसूल अल्लाह, अल्लाह दे नबी जी मैं तुहाडे ते दुरूद किन्ना कु पढ़िया करा। मेरे महबूब ने फरमाया, फरमाया
फरमाया मा शिता फइन जिता फहुआ खैरुल्लका, जिन्ना तेरा दिल चाहे अगर तू ज्यादा कर लवे ते बड़ी बेहतर बात है। हजरत उबैय अर्ज कर देने या रसूल अल्लाह दो हिस्से दुरूद दे हो गए, एक हिस्सा दुआ दा ते एक नफलो नवाफल दा हो गया। मेरे नबी मुड़ फरमाया मा शिता फइन जिता फहुआ खैरुल्लका, उबैय तेरा जिन्ना जी चाहता है अगर ज्यादा कर लवे खैरुल्लका, तेरे वास्ते बड़ी बेहतर बात है। हजरत उबैय अर्ज कर देने या रसूल अल्लाह तीन हिस्से तुहाडे ते दुरूद पढ़िया करांगा, एक हिस्से दे अंदर हाथ उठा लिया करांगा, अपनिया खाजात अपनिया मनाजात ते मुश्किलात रब दे हुजूर पेश कर दिया करांगा। हजरत उबैय इतनी बात की थी, मेरे नबी दोबारा फरमाया मा शिता फइन जिता फहुआ खैरुल्लका, उबैय अगर तू दुरूद होर ज्यादा पढ़ लवे ते तेरे वास्ते दे तो चंगी गल ही कोई नहीं। तीन मरतबा हुजूर फरमाया फइन जिता फहुआ खैरुल्लक, फइन जिता फहुआ खैरुल्लक, फइन जिता फहुआ खैरुल्लक, होर ज्यादा कर ले, होर ज्यादा कर ले, बड़ी बेहतर बात है। मैं ना पंजाबी अंदर मफहूम ये बनेगा उबैय अगर तू दुरूद होर वधा लवे, अगे तीन हिस्से एक हिस्सा दुआ वाला अगर तू होर ज्यादा कर लवे ते तेरे वास्ते तो चंगी गल केड़ी हो सकती है। हजरत उबैय अरज कर देने या रसूल अल्लाह अल्लाह दे रसूल मैं तुहाडे ते हुण चारे दे चारे हिस्से दुरूद पढ़ लिया करांगा, यानी मेरी नफली इबादत तुहाडा दुरूद ही होया करेगी। अल्लाह दे नबी ने फरमाया इदा तुकफा हम्मका वयुगफरु लका ज़म्बुका, फरमाया उबैय अगर तू इंज कर लवे तेरे गम मिट जानगे, तेरिया परेशानियां दूर हो जानगियां। जेड़ी दुआ तू अल्लाह कोलो हाथ उठा उठा करके मंगनी है अल्लाह तेनू बिल मंगी आई अता फरमा देंगे। अल्लाहु अकबर अल्लाह अल्लाह, मैं अर्ज कीता है नाम मुहम्मद से दिलों को सरूर मिलता है, लगा है फिक्र को, लगा है फिक्र को ताजा शऊर मिलता है। नसीब कैसा भी हो दुरूद पढ़कर, नसीब कैसा भी हो दुरूद पढ़कर, खुदा से जो भी मांगो जरूर मिलता है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे महबूब अलैहिस्सलाम ने विरिया तवज्जो फरमा जरा, नमाज भी दुरूद तो बगैर मुकम्मल नहीं है ना, इबादत भी दुरूद तो बगैर मुकम्मल नहीं है, फैसला खुद कर दिया जाना। हजरत अबू दर्दा वाली रिवायत पेश करता जावा, मेरे महबूब अलैहिस्सलाम, मेरे तेरे पुर्रहमत पैगंबर अलैहिस्सलाम, अल्लाह के नबी ने एवें फरमाया, मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया, फरमाया सहाबा मन सल्ला अलैया हीन युस्बिहु अशरन व हीन युमसी अशरा, फरमाया जेड़ा बंदा मेरे ते सुबह दस वेरी दुरूद पूरा कर लवे, शामी मेरे ते दस वेरी दुरूद पूरा कर लवे, फरमाया अदरकत हु शफाअती यौम अल कयामा, फरमाया दुरूद दी बरकत दी वजह करके अल्लाह कल कयामत वाले दिन इनू मेरी शफाअत दा हकदार बना देंगे। दुरूद पढ़ो ते हुजूर दी शफाअत दे करीब होवो। अल्लाहु अकबर अल्लाह अल्लाह, तवज्जो फरमा दिया जाना जरा। मैनु याद आए मौलाना अब्दुल रहमान आजिज मलीर कोटलवी रहमतुल्लाह अलैह, बड़े प्यारे जे अंदाज दे नाल झड़ियां ला गए ने ना, कहंदे ने नाज़श गुलबो, नाज़श गुलबो, शमए सुबुलबो, रहबरे कुलबो, फखरे रसुलबो, हर खूबी शायान मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नाम में आला करे कोई मुकाबला मेरे मुहम्मद दे नाल, नाम में आला, काम में बाला, सबसे नराला, कमली वाला, दामन हक दामान मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इलम में आलम, फहम में अफहम, कौल में अहकम, फ़ेल में अकरम, जारी है फैजान मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनका तकल्लुम गुल का तबस्सुम,
उनका तकल्लुम गुल का तबस्सुम उनका तबस्सुम लुत्फ तकर्रुम अबरु अता दामाने मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खलक में अफजल खुलक में अव्वल हुस्न में अजमल अकल में अकमल ये सीरत ये शान मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाज़श अख्तर चांद से बेहतर चांद वर्गे नहीं नाज़श अख्तर चांद से बेहतर महर से अनवर गुल से हसीं तर फूल की मुकाबला रख देने गुल से हसीं तर हुस्न रुखे ताबाने मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाहु अकबर अल्लाह अल्लाह तवज्जो फरमा दिया जाना फरमाया मेरे साहबा दस वेरी सहीहुल जामे दी रिवायत सुबह ते दस वेरी शामी दुरूद पढ़ने वाला कल कयामत वाले दिन मेरी शफाअत दा हकदार हो जाएगा। आखिरी बात करदा जावा अरबी दी किताब छपी दलाइलुल खैरात ओदे मुसन्नफ किताब दे मुसन्नफ अपनी जिंदगी का एक वाकया बयान कर देने ना अंदने में एक दफा जरूरतन दूर दराज जंगली इलाकियां दी तरफ निकले आ खोया मैं दूर दराज गया खोया इधरों गालिबन असर दी नमाज दा वेला करीब आ गया नमाज पढ़ना चलना वुजू वास्ते पानी चाहदियां खोया तलाश कर दिया खोया जंगल दे अंदर घूमदा फिरदा पिया मैनू दूरों एक जगह ते कुआं नजर आया एक खूह जिहा नजर आया जदों मैं इस कुएं दे करीब पहुंचया नीचे नजर मार करके वेखिया इस कुएं दे अंदर पानी ते मौजूद है पर पानी निकालने वास्ते कोई डोल रस्सी या बोका मौजूद नहीं है ना अंदने मैं सज्जे खब्बे नजरां दौड़ाइया के कोई बंदा वेनू आखा भाई डोल रस्सी बोका ते दे झट पानी कढ़ लवां वजू करना नमाज पढ़नी है ना कहंदे ने मैं वेखना दूरों एक बच्ची छोटे छोटे मासूम जे कदमां दे नाल दौड़दी होई मेरे वल ला रही है ना आके पूछ दिए बाबा किंज खड़े हो की चाहिदा है मैं जवाबन बोलिया बेटा जी पानी चाहिदा है पानी ते मुयसर आ गया है पर पानी निकालने वास्ते कोई औजार नहीं लभिया इस बच्ची ने अपना फौरन लुआबे दहन कट करके खूह अंदर मारिया पानी झटका मार के किनारे ते आ जांदा है अल्लाह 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 वाले नु अपनी लोड़ ते मुक जांदी है उस वेले नीचे बैठ करके बच्ची नु पकड़ लेंदे ने आंदे ने बेटा ओ केड़ा एडा खास अमल कर दियो अल्लाह ने तुहाडी जुबान अंदर तुहाडे लुआब अंदर इतनियां तसीरां भर दितियां ने ए बच्ची बोली आंदी ए बाबा जान मैनू और ते कोई खास अमल दा नहीं पता फर्जा तो इलावा जिन्ना टाइम मिलदा है मैं जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह ते दुरूद पढ़दी रह जानी आ اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات